नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे नई एक वीडियो में। आज हमारे पास आई है हीरो सुपर स्प्लेंडर BS6। इसमें टाइम चैन की आवाज़ है। इसकी टाइम चैन ओरिजिनल नहीं मिल रही है, इसलिए हम इसमें टाइम चैन इसमें दूसरी डालने वाले हैं। इसमें टाइम चैन दूसरी डाल लेंगे तो कौन सी कंपनी टाइम चैन डालेंगे वो आपको बताते हैं। कौन सी गाड़ी की टाइम चैन डालें इसमें। इसमें एक्टिवा गाड़ी की 125 की टाइम चैन डाल सकते हैं। जुपिटर की टाइम चैन इसमें डाल सकते हैं, इसमें डल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। एक्टिवा 125 के रोलन की कंपनी में आप टाइम चैन इसमें डाल सकते हैं। ठीक है जी, इसमें पैसे कोई दिक्कत नहीं आएगी एंड प्रॉपर फिटिंग आएगी। आपको ओरिजिनल चैन आपको नहीं मिल रही है तो एक्टिवा 125 की टाइम चैन इसमें डाल सकते हैं। ठीक है जी, मेरे चैनल पे आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना मत भूलें, लाइक करें, शेयर करें। ठीक है जी, आपको जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर करें, लाइक सब्सक्राइब, बस बेल आइकन को दबाना मत भूलें। थैंक यू, धन्यवाद।